आज ये छोटा सा पपी रोड पर रोते हुए मिला। इसको शायद कोई टक्कर मार गया है। ये एक पैर को उठा के चल रहा है। मुझे देखते ही बहुत खुश हुआ। और यहाँ आसपास दूर दूर तक कोई डॉगी नहीं है। ये पता नहीं कैसे यहाँ आया। तो फिर मैं इसको अपनी हाईबुजा पर आगे बिठाकर घर को लेकर आया। ये बड़े मजे से आगे बैठकर घर को आया। घर आकर सभी इससे मिलने आए। प्लूटो भी इससे मिलने आया। और छोटा प्लूटो तो इसे देखकर उठने की कोशिश करने लगा। ये देखकर मैं सच में बहुत खुश हुआ। हमारी मेहनत रंग ला रही है। अब हमारे छोटे प्लूटो को काफी आराम लग रहा है। पहले तो ये ऐसे एक साइड को लेटा रहता था। अब तो ये इसको देखकर ऐसे बैठने की कोशिश करने लगा। फिर मैंने इसको खाना दिया।